आया। अरे यार, ये बीच में किसने फेंक दिया? चलो इसको सीधा खड़ा करती हूँ और अब मैडम जी को आवाज लगाती हूँ। मैडम जी कहाँ चले गए आप? क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? लगता है मैडम जी तो नहीं है यहाँ पर। अरे यहाँ तो पैसे पड़े हुए हैं, शायद मैडम जी यहाँ भूल गए होंगे। अब क्या करूँ? मैं इन पैसों का मेरे साथ ले जाऊँ या फिर इन्हें यही रहने दूँ? चलो एक काम करती हूँ, ये पैसे ले लेती हूँ और ऑफिस में जाकर मैडम जी को मैं छुट्टी होने के बाद दे दूंगी। चलो इन पैसों को लेकर अब मैं ऑफिस में जाती हूँ। अरे मैडम जी, ये कुछ पैसे हैं जो मुझे ऑफिस में मिले थे, शायद कोई भूल गया होगा ये लो पैसे। अबे चल गरीब लड़की, ये पैसे तो मुझे दे, तेरी औकात नहीं है इन पैसे को रखने की। मुन्नी, तेरे को शर्म आती है कि नहीं आती है? इन पैसों को चुपचाप से टेबल पर रख दे। हाँ रखती हूँ। शीला, तुमने ईमानदारी दिखाकर बहुत अच्छा काम किया, लेकिन तुम्हारी इस ईमानदारी के लिए तुम्हारी इस वीडियो को कोई भी लाइक करके चैनल सब्सक्राइब नहीं करेगा। हाँ मैडम, कोई भी नहीं करता है सब्सक्राइब।